अस्सलामुअलैकुम, मैं आशिक हुसैन आपसे मुखातिब हूँ और आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो में। तो आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूँगा कुरेक्स डी सिरप का। इसके फ़ायदे क्या हैं, यानी इसको किन किन मसाइल या बीमारियों के लिए यूज़ किया जा रहा होता है, तरीका इस्तेमाल और इसकी सही डोज़ क्या है, और आखिर में इसके साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात के बारे में बात करेंगे। तो डिटेल में जाने से पहले मैं गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बगैर टाइम वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। ब्रांड नेम है इसका कुरेक्स डी और इसमें जो मेडिसिन शामिल की गई हैं वो हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन, क्लोरफेनरामिन मिलिएट और एफिड्रिन। कंपनी की बात करें तो इसे एलसीआई कंपनी तैयार करती है, जो कि एक बेहतरीन मल्टीनेशनल फार्मा है। प्राइस की बात करें तो ये 205 रुपीज़ में 120 ml की पैकिंग में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है। ये इसके अलावा 60 ml की पैकिंग में भी मार्केट में दस्तयाब है। बात की जाए इसके यूजेस यानी इस्तेमाल की, तो इसका इस्तेमाल बच्चों और बड़ों में होने वाली खुश्क खांसी, गले में खराश से उठने वाली खुश्क खांसी और रात को होने वाली पुरानी खांसी के लिए बहुत मुफीद है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल बलगमी खांसी, नज़ला ज़ुकाम की वजह से होने वाली खांसी और सीने की जकड़न को ट्रीट करने के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। अब अगर बात की जाए इसके सही डोज़ की, तो इसकी अमूमी खुराक बड़ों के लिए 1 से 2 चाय के चम्मच दिन में 3 मरतबा, 6 साल से 12 साल तक के बच्चों के लिए आधा से 1 चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा, और 6 साल से कम उम्र बच्चों में इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा कर लें। कुरेक्स डी सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात की बात करें तो इसके इस्तेमाल से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जो किसी किसी में हो सकते हैं, उनमें चक्कर आ सकते हैं, गनुदगी हो सकती है यानी नींद आ सकती है, और इसके अलावा उल्टी मतली की कैफियत हो सकती है। तो व्यूवर्स, ये थी तमाम डिटेल जो कुरेक्स डी सिरप के बारे में थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।